बुफर का पार्ट 2 आज हमने बना लिया है, इसको हमने ओके कर लिया है। ये आईसी ये जो लगे हुए हैं ये फटे हुए थे, ये नीचे से जला हुआ था, और ये रेक्टिफायर ये जो लगे हुए हैं ये हमने चेंज कर दिए हैं और ये ओके हो चुका है। अब हम आपको इसको दिखाते हैं कि चला के ये कि वाकई ओके हो चुका है। ये इसके आईसी हैं जो हमने इसमें से निकाले हैं, जो फटे हुए थे। ये आप देख सकते हैं, ये भी फटा हुआ है और ये भी जला हुआ है आईसी जो हमने इसमें से निकाला है। तो मैंने अब इसको पावर लगा दी है, आपको ऑन करके मैं दिखाता हूँ। ये देखें, ये ब्लूटूथ ऑन हो चुका है, ठीक है। और अब मैं इसमें कोई सॉन्ग प्ले करता हूँ और आपको दिखाता हूँ।